महाराजगंज की लेदवा महुआ घाट पिपरी संपर्क मार्ग महीनों से गड्ढों में बदल चुकी इस सड़क की कहानी अब बदलने वाली है। लोक निर्माण विभाग ने सभी प्रक्रिया पूरी कर ली है और सड़क की विशेष मरम्मत के लिए 13 लाख रुपए का बजट मंजूर हो गया है। इसी सड़क से बेला, पिपरी, शौराहा, दौलतपुर और आसपास के गाँव के लोग रोजाना आवागमन करते। गड्ढों के कारण 2 पहिया चलाना भी मुश्किल हो गया था। स्थानीय लोग बताते हैं कि पहले सड़क ठीक थी, लेकिन अब हर कदम पर गड्ढे ही गड्ढे दिखते हैं। पीडब्ल्यूडी के अधिशासी अभियंता एडिशनल सिंह ने बताया कि इस मार्ग की मरम्मत के लिए टेंडर जारी हो चुका है और काम 2 सप्ताह के भीतर शुरू हो जाएगा।